14 अगस्त मेरी चीज़ है, देख सकते हैं मैंने पहनी हुई है। उससे देख के आपको अंदाजा हो ही गया होगा, पता लग ही गया होगा कि आज है इंडिपेंडेंस डे 14 अगस्त। ये स्टार्ट तो अब ना मैं जाने वाली हूँ मेरे कज़न के घर, अपने इस छोटे से कज़न के साथ। क्या ये साथ में हेलो बोलो, हेलो गाइस। सो फिर हैं गाइस, अब मैं भी जा रही, चलो चलिए अब चलते हैं आगे। अब हम जाने वाले हमारे पप्पू के घर है, जैसे मैंने आपको बताया। तो अब चलिए चलते हैं। इधर आ गई हूँ और अब मेरा कज़न साथ है ना, मेरे सारे फ्रेंड्स को लेकर आता है। मेरा छोटा कज़न जो मेरे साथ था, दूसरा कज़न। अब हम करने वाले 14 अगस्त में बहुत सारे बर्ड्स एंड पिजन्स को आज़ाद करने वाले हैं। तो कौन रेडी है इसके लिए? प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब इस वीडियो को जरूर कर देगा। तो चलिए स्टार्ट करें। हमारी तरफ से आप सबके लिए इनको हमें आज़ाद करना है और भी आ रहे हैं। हम आ गए सारे केजेस लेकर इधर फुल ग्राउंड में, देख सकते हैं। तो फिर चलिए बढ़ाना ना शुरू करते हैं, इनको आज़ाद करना। फिर चलिए शुरू करते हैं। शायद उड़ नहीं सकते सही है, मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे भी है कि उड़ नहीं पा रहा। हमने बहुत उड़ाने की कोशिश की पर ना ये उड़ नहीं रहे हैं, इतने ज़्यादा उड़ रहे हैं। तो फिर मुझे लगता है हम लोग इनको हाउस में खींचे रख देंगे, क्योंकि वो उड़ तो नहीं सकते। उड़ाते हैं और नीचे आ जाते हैं। मैं भी ट्राई करूँगी एक बार पकड़ना। मैं इनको पकड़ना चाहती हूँ, आ नहीं रहा है। जब मैंने भी ना एक पकड़ ही लिया, ये बहुत मेहनत करे उड़े। मैं इसको इसकी केज में वापस डालती हूँ। ला दो वो लोग इतने ऊपर हैं, इनको हम कैसे पकड़े? माय गॉड, वो भी उड़ गए। मुझे लगता है वो भी ये लाइफ जिएंगे। अब ना जो हमने करना था वो कर लिया हमने, परिंदों को, और हमने उसको कबूतरों को आज़ाद कर लिया। देखो क्या पीछे बाजे बजे अभी भी, और देख सकते हैं शाम हो गई है, रात होने वाली है। और इसलिए अब मैं ना जाऊँगी घर, फ्रेश होंगी, खाना खाऊंगी, फिर तब मैं आपको घर में मिलूँगी।